क्या चाहिए देखो बस तू बोल ब्रदर। खुद की इज्जत प्यारी है तो दूसरों की भी कर, वरना जिल्लत देंगे पूरी जिंदगी रहेंगे डर। आदि प्रेजेंट इंडिया बोले तो हिंदुस्तान, 1 फाइट डाउन 2 फाइट सीधा कब्रिस्तान। क्या बोलते कंपनी कमाए ले बहुत मनी, इनको लग रहा सारे बन रहे अगले लग रहे बहुत फनी। आपस वाले मत कर आए बात उन गट्टर 37 70 17 तक पैसा। क्या बोलते